सरदापुर राजगढ़ नगर सहित आसपास के क्षेत्रों में लगातार मूसलाधार बारिश का दौर जारी। बेमौसम बारिश की वजह से किसान काफ़ी परेशान। सरदापुर तहसील में ग्रामीण क्षेत्रों सहित अनेक जगहों पर बेमौसम बारिश हो रही है। बारिश भी ऐसी जो रुकने का नाम ना ले रही हो। इस बेमौसम बारिश की वजह से किसानों की प्याज की फसल खेतों में ही सड़ने लगी है। साथ ही किसानों द्वारा पशुओं के लिए रखा गया भूसा भी अब सड़ने लगा है। देखिए पूरी खबर।